नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है आफ्ताब। आप देख रहे हैं मैकेनिकल लर्निंग यानी मैकेनिकल टेक्नोलॉजी लर्निंग को। दोस्तों, आपने ट्रैक्टर तो जरूर ही देखा होगा, लेकिन क्या आपको पता है जो ट्रैक्टर का रियर व्हील जो होता है यानी पीछे का, वो इतना बड़ा क्यों होता है एज कम्पेयर टू फ्रंट व्हील और अदर काइंड ऑफ व्हीकल्स में? ठीक है ना। तो इसके हम एक्सप्लेन करते हैं। जो ट्रैक्टर जो होता है इसको हम तीन पार्ट में मेनली कैटेगराइज करेंगे। एक होता है ट्रैक्शन, दूसरा होता है पुलिंग एंड पुशिंग पर्पज, एंड तीसरा जो होगा वो हमारा एक्सट्रैकल होगा। ठीक है ना। तो ट्रैक्टर जो वर्ड होता है ये ट्रैक्शन से लिया गया है। ठीक है ना। जो ट्रैक्टर जो होता है इसका मेनली वर्क्स क्या होता है, हाई स्ट्रेंथ के साथ काम करना है, यानी जो हाई लोड होगा उसको भी कैरी कर ले, और ये मडी फील्ड में काम करता है, यानी ऑब्स्ट्रैकल पे भी इसको चढ़ना होता है, उतरना होता है, चढ़ना होता है, उतरना होता है। ठीक है ना। आइए इसको थोड़ा सा हम डिटेल में बात करते हैं। ये आपको ये मैंने एक जो ट्रैक्टर का जो रियर व्हील होता है ये बना दिया मैंने। ठीक है ना। ये दोस्तों आपको एक रिलेशन मालूम होगा, P इक्वल टू एफ अपन ए, यानी जो आपका एरिया इंक्रीज करेगा तो प्रेशर होगा डिक्रीज करेगा। ठीक है ना। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि जो ट्रैक्टर का जो रियर व्हील का जो एरिया है वो इतना बड़ा होता है, यानी मोटा भी होता है और उसका एरिया बड़ा भी होता है। ठीक है ना। तो इसीलिए इसका जो एरिया होता है ये ज्यादा इसलिए बनाया जाता है कि आप यहाँ से देख रहे हैं जो एरिया जब इसका ज्यादा होगा तो जो इसका प्रेशर होगा वो डिक्रीज करेगा, यानी जब प्रेशर डिक्रीज करेगा तो आप उसको कितना हो लोड दे दो, यानी कितना हो आप उसको मल्टी फील्ड में आप उसे वर्क्स करो, कितना हो आप ऑब्स्ट्रैकल पर लेके जाओ, चढ़ाओ उतराओ, लेकिन उससे उसको कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि इसके एरिया ज्यादा है तो प्रेशर कम होगा। जब प्रेशर कम होगा तो वो स्टक नहीं होगा, यानी वो रुकेगा नहीं। ठीक है ना। ये आपको समझ में आ गया होगा। अब दूसरा हम बात करते हैं पुलिंग एंड पुशिंग पर्पज के बारे में। ट्रैक्टर जो होता है ये इंजन से हमें दो ही चीज डिलीवर करना होता है, एक होता है स्पीड और दूसरा होता है आरपीएम। ठीक है ना। जब आपका स्पीड इंक्रीज करेगा तो आरपीएम जो होगा एक होता है स्पीड और दूसरा होता है टॉर्क। ठीक है। जब स्पीड जब आपका इंक्रीज करेगा तो टॉर्क जो होगा डिक्रीज करेगा, और जब टॉर्क इंक्रीज करेगा तो स्पीड डिक्रीज करेगा। ठीक है ना। ये आपका अगर स्पीड इंक्रीज करेगा तो टॉर्क डिक्रीज करेगा। तो जाहिर सी बात है आप यहाँ पे देख रहे हैं कि जो आपका और स्पीड अगर डिक्रीज करेगा तो टॉर्क जो होगा इंक्रीज करेगा, यानी जो ट्रैक्टर होता है उसमें स्पीड को मॉडरेट होते रहेगा, कोई बात नहीं है, स्पीड उतना मायने नहीं करता है, लेकिन उसमें टॉर्क होना चाहिए, टॉर्क होना चाहिए। यानी तो ट्रैक्टर जो होता है वो स्पीड व्हीकल्स नहीं होता है, वो टॉर्क के तौर पे उसको बनाया गया है ताकि उसमें टॉर्क ज्यादा हो। जाहिर सी बात है कि ट्रैक्टर जो होता है उसमें स्पीड नहीं होता है और टॉर्क ज्यादा होता है। ठीक है ना। आइए थोड़ा सा हम इसको एक एग्जांपल के तौर पे समझते हैं। सपोज ये मान लीजिए आपके पास एक बड़ा गियर है। ठीक है ना। ये आपके पास एक गियर है, ये आपका 200 आरपीएम पे मूव कर रहा है। ठीक है ना। इसी से हम एक और गियर कनेक्ट कर दे रहे हैं जो कि आपका है 1000 आरपीएम पे ये मूव कर रहा है। ठीक है ना। ठीक है ना। लेकिन ये जो गियर होगा इसके कंपैरिजन में इसके पास टॉर्क ज्यादा होगा, क्योंकि ये जो गियर का जो साइज है ये बड़ा होगा इस कंपेयर टू इसके, यानी जो 2000 पे ये मूव कर रहा है लेकिन इसके पास स्पीड ज्यादा है, यानी इसके पास स्पीड ज्यादा है और इसके पास स्पीड कम है लेकिन ये बड़ा है तो इसके पास टॉर्क ज्यादा है। ठीक है ना। आइए थोड़ा सा हम एक और एग्जाम्पल लेते हैं। एक हम लेते हैं बोलेरो, ठीक है ना, और दूसरा लेते हैं हम ट्रैक्टर लेते हैं। दोनों का 20 के स्पीड में हम चला रहे हैं। ठीक है। लेकिन जो हमारा बोलेरो होगा उसमें जो ताकत होगा वो कम होगा, क्योंकि उसका जो व्हील्स होता है वो छोटा है, और ट्रैक्टर में जो होगा ताकत ज्यादा होगा क्योंकि उसका जो व्हील्स है पीछे वाला व्हील्स वो बड़ा है। और अब आते हैं हम ऑब्स्ट्रैकल के बारे में, यानी तीसरा हमें ऑब्स्ट्रैकल के बारे में एक्सप्लेन करते हैं। दोस्तों ट्रैक्टर जो होता है ऑफ रोड व्हीकल्स होता है। ठीक है ना। यानी उसको ऐसे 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 कहीं भी आप उसको लेके जाओ तो जो आपका जब आपका रियर व्हील जो बड़ा होगा तो यानी इस पे स्टक नहीं होगा। ठीक है ना। अगर फ्रंट व्हील रहेगा तो ये आपका इसमें आकर के स्टक हो जाएगा, यानी जब आपका पीछे वाला व्हील बड़ा रहेगा तो इसमें आसानी से आप इसको निकाल सकते हैं। ठीक है ना। बस यही मेनली तीन पार्ट में हम इसको कैटेगराइज किए थे। एक था आपका ट्रैक्शन और दूसरा था पुलिंग एंड पुशिंग पर्पज और तीसरा था आपका। और अब हम बात करते हैं फ्रंट व्हील के बारे में। ठीक है ना। फ्रंट व्हील में हम इसके लिए ज्यादा कोई मैथमेटिकली नहीं बात करेंगे, ये थोड़ा सा लॉजिकल है। अगर फ्रंट व्हील जो होगा अगर बड़ा बनाएंगे तो ट्रैक्टर का जो स्टीयरिंग सिस्टम होता है वो फ्रंट व्हील पे ही होता है। जब बड़ा बनाएंगे तो उसमें जो होगा थोड़ा सा डिफिकल्टी आएगी ड्राइवर को, यानी लेफ्ट और राइट मूव करने पे। ठीक है ना। इसीलिए जो होता है फ्रंट व्हील को हम छोटा बना करके रखते हैं ताकि जो ड्राइवर का होगा वो लेफ्ट और राइट मूव करने में उसको दिक्कत नहीं होगा।
दोस्तों आरपीएम मैंने वहां पे लिखा था, आरपीएम क्या होता है, आरपीएम का भी वीडियो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा कि आरपीएम क्या होता है, वहां से आप चेक कर सकते हैं कि आरपीएम क्या होता है। आरपीएम जो होता है रिवोल्यूशन पर मिनट होता है, ये आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप इसको चेक कर सकते हैं, ठीक है ना। बस यही होता है फ्रंट व्हील की फ्रंट व्हील छोटा क्यों बनाया जाता है, ठीक है ना। आई होप आप लोगों का वीडियो ये समझ में आया होगा। अगर अभी भी आप लोगों का कोई क्वेरीज है तो प्लीज आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और जो हमारा एक और मैंने वीडियो बनाया था एबीएस के ऊपर, और एक था मेरा इनोवेशन ऑफ इंजन, यानी इंजन को मैंने उसमें बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया था कि इंजन जो होता है वो इंजन का फर्स्ट ऑफ ऑल किसने उसका डिस्कवर किया था, कहाँ से आया था, कैसे कैसे उसका क्या यूज हुआ था। तो अभी तक जो हम इंजन के यूज कर रहे हैं डीजल, पेट्रोल और स्टीम इंजन का, जेट इंजन का, तो उसमें हम उसका जो वीडियो है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, ठीक है ना। तो अभी भी अगर आपको लोगों का कोई दिक्कत है तो प्लीज आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए और बताइए कि आप लोगों को यहाँ पे दिक्कत आ रही है, मैं उसको अगले वीडियो में इम्प्रूव करने की कोशिश करूंगा। तो ये रहा आज का वीडियो, आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा। तो चलिए सीट बेल्ट पहनिए, सुरक्षित रहिए, और हर बार की तरह मेरे वीडियो देखने के लिए, मेरे चैनल पे आकर कमेंट और शेयर करने के लिए आपका प्रेम पूर्वक दिल से धन्यवाद।